Amen. So I just want to tell you how this law operates, and everybody, you can function under this law. ये सिद्धांत काम कैसे करता है और आप ऐसे हर कोई इसमें काम कर सकता है. Amen. Romans 3:27 tells us that faith is the law. रोमी 3:27 हमें बताता है कि विश्वास एक सिद्धांत है. Where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works? No, but by the law of what? Faith. तो घमंड करना कहा रहा उसकी तो जगह ही नहीं. कौन सी व्यवस्था के कारण से? क्या कर्मों की व्यवस्था से? नहीं, वरन विश्वास की व्यवस्था के कारण. Say faith is a law. बोलो विश्वास एक सिद्धांत है. Faith is a law. विश्वास एक सिद्धांत है. If faith is a law, अगर विश्वास एक सिद्धांत है, then it's a good news. तो अच्छी खबर है. It's not a phenomena. ये एक बार होने वाली घटना नहीं है. See, phenomena is when something happens in some part of the world which doesn't happen everywhere else. एक ऐसी घटना जो दुनिया के एक कोने में हुई है और वहां और उसके अलावा और कहीं नहीं हो सकती. Like Northern Lights. जैसे Northern Lights. You have to go to Norway to see that. नॉर्वे जाना पड़ेगा देखने के लिए. But like gravity is a law, लेकिन गुरुत्वाकर्षण एक ऐसा नियम है. It is in China. चाइना में भी. It is in India. इंडिया में. It is in Africa. Africa. It is in Australia. ऑस्ट्रेलिया में. Why? Because gravity is a law. क्योंकि गुरुत्वाकर्षण एक सिद्धांत है. And laws are universal. और सिद्धांत सबके लिए बराबर है. Are you guys with me? मेरे साथ है. Laws are universal. सिद्धांत सबके लिए बराबर काम करता है. Laws are impersonal. सिद्धांत किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं होते. That means gravity doesn't care if you're educated or uneducated. इसका मतलब गुरुत्वाकर्षण को परवाह नहीं है आप पढ़े लिखे हो या नहीं पढ़े लिखे. If you're tall or you're short. लंबे हो या छोटे. Or your skin color. Or your educational background. कितना पढ़े लिखे. Laws are impersonal. ये जो नियम है ये जो सिद्धांत है ये व्यक्ति विशेष के लिए. Faith is impersonal. विश्वास व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है. Are you guys with me? मेरे साथ हो. Like sowing and reaping is a law. जैसे बीज बोना. When you sow seed on the ground, जब आप भूमि में बीज बोते, the ground doesn't say, I don't like your face. तो भूमि ये नहीं कहती तेरी शक्ल पसंद नहीं आई मुझे. No. नहीं. And if you see soil doesn't even care what seed you will put there. और भूमि को तो ये भी परवाह नहीं कि आप कौन सा बीज डालोगे. Whatever seed you will put, जो कोई बीज डालोगे, it will multiply and come up. वो कई गुना बढ़ेगा और वो बाहर आ जाएगा आपके पास. Amen. Amen. So please understand this. इसलिए समझिए. Faith is the law. विश्वास एक सिद्धांत है. Because so many people say, oh, उनके साथ होता है, हमारे साथ तो नहीं होता है. बहुत से लोग कहते हैं, it happens for them, but it doesn't happen for us. No, faith is the law. विश्वास एक सिद्धांत है. If we learn how to operate in that law, we will have the same results. अगर हमने उस सिद्धांत को इस्तेमाल करना सीख लिया तो वही परिणाम हमें भी मिलेंगे. Amen. And let us see how does this faith function. और देखते हैं ये विश्वास काम कैसे करता है. It's so simple. ये इतना आसान है. Say it's simple. बोलो आसान है. बोलो आसान है. It's simple. इतना आसान है कि जिस छोटे बच्चा बोलना सीख गया वो भी फेथ में ऑपरेट कर सकता है. Even a small child who learns to speak can operate in faith. I'm telling you the truth. अगर एक छोटा बच्चा जो बोलना सीख गया वो भी विश्वास के नियम में कार्य कर सकता है. Even a small child who learns to speak can operate in the law of faith. Amen. In fact, छोटे बच्चे जल्दी करेंगे. Because kids believe quickly. Small kids will be able to do it faster क्योंकि वो जल्दी से विश्वास कर लेते हैं. All right. Second Corinthians 4:13. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believed, and therefore, I. इसीलिए कि हम में वही विश्वास का आत्मा है. जिसके विषय में लिखा है कि मैंने विश्वास किया इसीलिए मैं बोला. We also believe and therefore speak. अतः हम भी विश्वास करते हैं इसीलिए बोलते हैं. मैंने विश्वास किया इसलिए. I believe therefore I spoke. So for the law of faith to function, it needs these two components. विश्वास के सिद्धांत को काम करने के लिए ये दो बातें चाहिए. Believing. मानना. And speaking. और बोलना. Say believing. बोलो मानना. Speaking. बोलना. Just believing is not enough. केवल मानना काफी नहीं है.
आप केवल अगर मानते तो आपको उद्धार भी नहीं मिलता, क्योंकि बाइबल कहती है दिल से विश्वास करना और मुंह से अंगीकार करना कि यीशु प्रभु है और तब हमें उद्धार मिलता है। If you had only believed in your heart that Jesus is Lord, you would not receive salvation, because the Bible says, believe with your heart and confess with your mouth that Jesus is the Lord, and that's how you get saved. इतना आसान है, बोलो आसान है। It's so simple. इतना आसान है। It's so simple. इतना धर्म ने इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया। Religion has made it so complicated. अपने दोनों हाथ ऐसे करो, बोलो believing, मानना, speaking, बोलना, believing, मानना, speaking, बोलना। सिंपल, सिंपल, आसान। अगर अभी भी मैं बंद कर दूं सर्मन तो सीख गए हो आप लोग। इवन इफ नाउ आई स्टॉप द सर्मन यू हैव लर्नड। आमेन। हंसो मत, बंद करने वाला हूं नहीं मैं अभी। डोंट लाफ, आई एम नॉट गोना स्टार्ट इट हियर। आमेन। फिर से बोलो, इट्स सिंपल। बोलो आसान है। बिलीविंग, मानना, स्पीकिंग, बोलना। बिलीविंग, मानना, स्पीकिंग, बोलना। The problem is we believe our feelings more than the word of God. समस्या यह है कि हम अपनी भावनाओं को ज्यादा मानते हैं परमेश्वर के वचन से ज्यादा। And we say what we feel. और जो महसूस हो रहा है हम वो बोलते हैं। Do you know that a law can also work adversely against you? क्या आप जानते हैं कि एक सिद्धांत आपके खिलाफ भी काम कर सकता है, आपके नुकसान पहुंचाने के लिए? मैंने आपको क्या बताया था, जो सिद्धांत परमेश्वर ने बनाए, गुरुत्वाकर्षण का लॉ किसने बनाया? Who made the principle of gravity? Come on, talk to me. किसने बनाया? परमेश्वर ने। God made it. एक बच्चा छत में खेल रहा है, पतंग उड़ा रहा है, playing उड़ाते on the roof, पीछे गया। Flying a kite, went back and fell. The law doesn't care. सिद्धांत को परवाह नहीं है। The law is impersonal. सिद्धांत व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है। So many people died when they fell from building. बहुत से लोग गिरकर मर गए बिल्डिंग। Because of this law which was made for our benefit. उस नियम की वजह से जो हमारे भले के लिए बनाया गया। Are you guys with me? In the same way, ठीक वैसे ही, when you believe your feelings and when you voice it out again and again, the same law starts to operate and you get what you're saying. जब आप अपनी भावनाओं को मान बैठते हो और बार बार उनको बोलते रहते हो तो मानने और बोलने के द्वारा वही नियम आपके खिलाफ काम करता है। इसीलिए परमेश्वर का वचन कहता है इन प्रोवर्ब्स 18:21, जीवन, मृत्यु और जीवन मनुष्य की जीभ में है और जो वो बोलेगा वही वो उसके फल भी खाएगा। That's why the Bible says in Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue, and he who learns to use it will eat its fruit. I think, I know you must be saying, man, how many times will you preach this message? मुझे पता है आप कह रहे होंगे कितनी बार सिखाओगे वाला संदेश? जब तक यीशु मसीह वापस नहीं आ जाते। Until Jesus comes back. Because we need to hear it again and again. Do you know where we stumble the most? It's not in our action, it's in our words. हम कहाँ लड़खड़ाते हैं पता है? हमारे कामों में नहीं, हमारे शब्दों में। We stumble the most in our words. सबसे ज़्यादा अपने शब्दों में हम लड़खड़ाते हैं। And the Bible says, a godly person, a spiritual man is somebody who can learn to tame his tongue. और बाइबल कहती है कि ईश्वरीय व्यक्ति वो है जो अपनी जीभ पर लगाम लगाना सीख लेता है। Because if you can learn to control your tongue, the Bible says you can control your entire body. क्योंकि अगर अपनी जीभ पर आपने लगाम लगाना सीख लिया तो अपने पूरे शरीर को आप काबू में रख लोगे। पास्टर जी, हमसे तो बाइबल पढ़ी ही नहीं जाती। पास्टर, आई कैन नॉट। हमसे बाइबल पढ़ी ही नहीं जाती। कैन नॉट रीड द बाइबल। हमसे बाइबल पढ़ी ही नहीं जाती। आई कैन नॉट रीड द बाइबल। हमसे बाइबल पढ़ी ही नहीं जाती। कैन नॉट रीड द बाइबल। हमसे बाइबल पढ़ी ही नहीं जाती। आई कैन नॉट रीड द बाइबल। सून अ लॉ कम्स इनटू मोशन। जल्दी ही एक नियम लागू हो जाता है।
You are saying it, आप कह रहे हो, and the more you say it, you'll start to believe और जितना कहोगे उतना मान लोगे. And you set a stronghold in your mind which will not let you read the word of God because you have declared it thousands of times. और अपने मन में ऐसा दृढ़ गढ़ बना दोगे जो आपने हजारों बार घोषणा कर करके ठहरा दिया अपने लिए. But you know how it started? पर पता है शुरू कैसे हुआ था? It started one day you didn't feel like reading the Bible. शुरू हुआ था कि एक दिन आपका मन नहीं कर रहा था बाइबल पढ़ने का. So you voiced it out. तो आपने बोल दिया. And then you said it again. फिर आपने दोबारा बोल दिया. And then you said it again. फिर तीसरी बार बोल दिया. हमसे बाइबल पढ़ी नहीं जाती. I cannot read the Bible. बोलना शुरू करो. Start I saying, love the word of God. Start saying, मुझे परमेश्वर के वचन से प्यार है. I love the word of God. मुझे परमेश्वर के वचन से प्यार है. I love the word of God. मुझे प्यार है परमेश्वर के वचन से. क्या होगा? What will happen? As you keep saying, जैसे आप बोलते you will keep believing. आप मान and as you will start believing that you are a lover of the word of God, automatically you will find your delight in the word. You'll like this man who's thirsty, you will go to the word and you will drink it and you will eat it day and night and get filled. आपको स्वयं अपना आनंद उस वचन में मिलेगा और दिन रात उस व्यक्ति की तरह जो भूखा प्यासा है वचन में ढूंढते रहोगे. Amen. Because we think words are just word is what noise. क्योंकि हमें लगता है हल्ला ही तो है, आवाज ही तो है शब्द. Have you heard people will say something destructive, toxic, and then they say, I didn't mean that. लोग कुछ हानिकारक कहेंगे अपने लिए, कह रहे हैं मैं तो ऐसे ही कह रहा था. I didn't mean that. मैं तो यूं ही कह रहा था. That's okay for you said it 1-2 times, but if you keep saying that, that becomes your everyday declaration. It's very dangerous. एक दो बार बोल दिया ठीक है, लेकिन अगर हर दिन बोल रहे हो तो वो आपकी घोषणा है और बहुत खतरनाक है आपके लिए. Amen. So what are the two ingredients of the spirit of faith? क्या है वो विश्वास की आत्मा की दो मुख्य बातें? Believing, मानना, and speak. Since we have the same spirit of faith, we believe and therefore we spoke. क्योंकि हमारे पास वही विश्वास का आत्मा है, हमने माना और इसीलिए हमने बोला. Amen. That means, इसका मतलब, if you really want to know what you believe, अगर आप सच में जानना चाहते हो आप क्या मानते हो, hear what you are speaking when you are not consciously speaking. तो सुनो कि आप क्या बोल रहे हो जब आप ध्यान नहीं दे रहे हो तो. Because then you are speaking what is hidden in your heart. क्योंकि तब आप वो बातें बोल रहे हैं जो आपके दिल में छुपी हुई हैं. Amen. Are you guys with me? मेरे साथ हो. I am telling you, you can learn to put this law into action, and you can be healed of every sickness. You can prosper. You can be in health. आप इस नियम का इस्तेमाल करके हर एक बीमारी से चंगे हो सकते हो, समृद्ध हो सकते हो. आमीन. ओके.